हाय फ्रेंड्स, मैं हूं तन्मय और आप सभी लोगों का फिर से एक नए वीडियो में हमारे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हमारे हर किसी के फ़ोन में लॉक मतलब सिक्योरिटी बहुत अहम चीज़ है और हर किसी के फ़ोन में ये ऑप्शन होता है, मतलब लॉक का ऑप्शन। तो लॉक के ऊपर, ये सिक्योरिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने फ़ोन पर कितने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, कितना पर्सनल वीडियोस, फोटोज़ ये सब रख सकते हो। तो हर किसी के फ़ोन में आजकल फ़ोन में बहुत सारा लॉक का ऑप्शन है, जैसे कि फेस अनलॉक, की पिन लॉक और भी बहुत सारा ऑप्शन है ऐसे। तो मैं आज एक ऐसे लॉक के बारे में बताऊंगा जो ये सब लॉक के बाप है, मतलब इन सभी लॉकों का बाप है वो। तो वो लॉक क्या है, इसके बारे में मैं आप लोगों को वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल में नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल का आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी ऐसे नॉलेजेबल वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। तो फ्रेंड्स, ये लॉक क्या है इसके बारे में मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा अपने मोबाइल के स्क्रीन पर लेके जाके। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और एक लाइक कर दीजिए और साथ में कमेंट में लिखिए क्या आगे से आप लोग कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहते हो। तो फ्रेंड्स, चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पर ले जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये लॉक है स्मार्ट लॉक। तो ये स्मार्ट लॉक को ये स्मार्ट लॉक ऑप्शन को ऑन करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले फ़ोन पे जो सेटिंग्स बोल के ऑप्शन है, मतलब ये सेटिंग्स आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, ये सेटिंग्स ऑप्शन में जाना पड़ेगा। तो मैंने सेटिंग्स ऑप्शन में गया। उसके बाद आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाना पड़ेगा। नीचे जाने के बाद आप लोगों को ये सिक्योरिटी बोल के एक ऑप्शन आएगा, उस पर सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग थोड़ा सा नीचे की तरफ जाएंगे तो देखेगा स्मार्ट लॉक। ये स्मार्ट लॉक ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके बाद आपका फ़ोन में कोई अगर पिन हो या फिर पासवर्ड हो तो आप लोगों को देना पड़ेगा, या फिर पैटर्न हो। तो मैंने अपना जो पासवर्ड है पिन है वो दे दिया। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को 5 ऐसा ऑप्शन दिखेगा, एक ऑन बॉडी डिटेक्शन, ट्रस्टेड प्लेसेस, ट्रस्टेड डिवाइसेस, ट्रस्टेड फेस और वॉइस मैसेज। तो ऑन बॉडी डिटेक्शन क्या है इसके बारे में बताऊंगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मेरे ऑन बॉडी डिटेक्शन ऑन है। तो इसे ऑन करने के बाद अगर आपका फ़ोन आपके बॉडी से डिटेक्ट होता है तो ये ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा, मतलब ये डिवाइस फ़ोन ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद आता है ट्रस्टेड प्लेसेस। अगर आप किसी ट्रस्टेड प्लेसेस को ऐड करेंगे तो आप उस प्लेस पे जाते ही, मतलब उस जगह पर जाते ही आपका जो फ़ोन है वो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद आता है ट्रस्टेड डिवाइसेस। तो हम में से हर किसी के पास एक स्मार्टफोन के अलावा कोई फीचर फ़ोन और भी दूसरा स्मार्टफोन या फिर कोई स्मार्ट वॉच होता है, तो आप उस डिवाइस के साथ इस डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं ये ट्रस्टेड डिवाइस ऑप्शन के साथ। तो उस डिवाइस के पास जैसे इस डिवाइस के पास जैसे वो डिवाइस आएगा, ये डिवाइस ऑटोमेटिकली, मतलब ये फ़ोन ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा और दूर जाते ही फिर से लॉक्ड हो जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद आता है ट्रस्टेड फेस। ट्रस्टेड फेस ऑप्शन में आप लोग अपना फेस ऐड कर सकते हो फ्रेंड। ये इम्प्रूव फेस, मतलब यहाँ पर आप लोगों को ऐड फेस का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आप लोग अपना फेस ऐड कर सकते हो। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है वॉइस मैच। तो इस ये वॉइस मैच ऑप्शन पर आप लोगों को अब मिलेगा कि अपना वॉइस रिकॉर्ड करने के बाद इस वॉइस से आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएगा और जैसे आप सिर्फ आपके वॉइस से ये फ़ोन अनलॉक होगा। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में और डिटेल में थोड़ा बताता हूँ, इसका क्या क्या फैसिलिटी है, बेनिफिट है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो को कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए और साथ में अगर चैनल में नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और एक लाइक दीजिए, क्योंकि आपका लाइक की वजह से हमारा जो मोटिवेशन होता है नए नए अच्छे वीडियो बनाने का। और फ्रेंड, ये लॉक का एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि मान लीजिए अगर आपके उंगली में चिपचिपापन है, मतलब अगर आपका उंगली गंदा है तो आपका फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा अंधेरे में हो तब आपका फेस अनलॉक काम नहीं करेगा। तो ये स्मार्ट लॉक एक इतना अच्छा फीचर है, आप लोग तो देख ही सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप इस स्मार्ट लॉक को इस्तेमाल कीजिए, यूज़ कीजिए और यूज़ करने के बाद आप लोग कमेंट में लिखिए कि आपको कैसा लगा ये स्मार्ट लॉक। तो फ्रेंड्स, चैनल में नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और एक लाइक दीजिए। अगर कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आगे से आप कौन से टॉपिक पर वीडियो चाहते हो। तो इतना ही फ्रेंड्स।